सभी पशुपालक भाइयों को राम राम। आप देख रहे हैं भारतीय गाय का बाजार पेज। तो सभी पशुपालक भाइयों के लिए आज मैं लेके आया हूँ दो राठी नस्ल की गायें जो कि दोनों ब्याई हुई है। तो आप पहली गाय स्क्रीन पर देख रहे हैं। ये गाय 8 से 10 दिन की ब्याई हुई है और इसके नीचे मेल काफ है यानी कि बछड़ा है। इसकी दूध क्षमता की बात करते हैं तो लगभग 14 से 15 लीटर रहेगी। अभी इस गाय में लगभग 12 से 13 लीटर दूध है। इस गाय के थनों का गैप देख सकते हैं आप, बेहद ही शानदार है। गाय बेहद ही शांत स्वभाव की है। और अब आप ये दूसरी गाय स्क्रीन पर देख रहे हैं जो कि लगभग 6 से 7 दिन की ब्याई हुई है। इस गाय की मिल्क कैपेसिटी की बात करते हैं तो लगभग 17 से 18 लीटर रहेगी। गाय ये भी बेहद शानदार है और शांत है। गाय के थनों का गैप बेहद ही शानदार है इसका भी। थनों का साइज देखिए, बहुत ही अच्छा। तो जो कोई भाई इन गायों को लेना चाहता है वो स्क्रीन पर दिए गए नंबरों पर संपर्क करके गाय को ले सकता है। ऑल ओवर इंडिया में किसी भी स्टेट में भेजने की सुविधा यहाँ उपलब्ध है। गाय का गलकंबल, हम्प, नाभि बेहद ही शानदार। गाय का शरीर काफ़ी बड़ा है यानी कि अच्छी खूब लंबी चौड़ी गाय हैं। गाय दोनों ही बिल्कुल शांत है, घर में पालने लायक गाय हैं। जो कोई भाई अगर एक एक गाय भी लेना चाहता है तो वो भी संपर्क कर सकता है। 2 गायों के वीडियो में आप एक गाय भी ले सकते हैं। गाय बेहद ही शानदार हैं। अभी इस गाय में लगभग 12 से 13 लीटर दूध है। 6 से 7 दिन की ब्याई हुई है। और ये आप पहले वाली गाय, 1 नंबर वाली गाय देख रहे हैं। देखिए इस गाय का आर्डर भी बहुत ही बड़ा है। थनों में गैप काफ़ी अच्छा है। दोनों ही दूसरे ब्यांत की गाय हैं। इन गायों की कीमत की बात करते हैं तो दोनों गायों की बेहद ही जायज़ कीमत रखी गई है, 72,000 रुपये। 72,000 इन गायों की कीमत रखी गई है। तो जो कोई भाई इनको लेना चाहता है वो स्क्रीन पर दिए गए नंबरों पर संपर्क करके गायों को ले सकता है। वीडियो को अंत तक देखने का कष्ट करें। वीडियो को लाइक और शेयर करें। धन्यवाद दोस्तों।